Hello, this is Nutritionist Sapna and today is the day 12 of the 45 days program. Before I could proceed with how my day was, I would like to address a small query regarding, it's not query I can call, but a lot of concern from many people. Right from the day I've started making the videos, I have been getting these questions. So let me just address it today. It is a simple question. अगर हमें हेल्दी खाना है या वेट लूज़ करना है तो अपने लिए अलग से खाना बनाना पड़ेगा और उसका हमारे पास टाइम नहीं होता है. ये बहुत ही रॉन्ग नोशन है कि आपको अपने लिए सब कुछ अलग से करना पड़ेगा. इट इज़ रॉन्ग. आई डू नॉट अग्री विद दिस. और अगर आपको ये करना पड़ रहा है, हर मील अपने लिए अलग से बनाना पड़ रहा है, तो यू आर गोइंग रॉन्ग समवेयर. आपको ये बिल्कुल नहीं करना है. घर के बने हुए खाने को ही आपको हेल्दी बनाना है. सो फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे उस दिन मैंने आपको एक एग्ज़ाम्पल दिया था कि सुबह को मैंने इडली चटनी खाई और वर्कआउट के बाद सांभर खा लिया, तो मैंने रात शाम के लिए बचा के रखा था. सो दैट वॉज वन स्मार्ट थिंग दैट आई डिड विच यू कैन डू टू. यू जस्ट नीड टू नो हाउ टू स्मार्टली प्लान. लाइक फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके घर पास्ता बन रहा है, सो वाई नॉट, यू कैन ईट पास्ता. पास्ता इज़ हेल्दी. जस्ट मेक श्योर कि आप मैदा वाला नहीं, वीट वाला पास्ता ले. और सिर्फ आप क्यों, आपकी पूरी फैमिली को वीट पास्ता खिलाइए. वीट पास्ता इज़ वेरी हेल्दी अलॉन्ग विथ वेजिटेबल्स. अमेजिंग. एंड टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है. सो फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप अपने घर वालों के लिए सब्ज़ी बना रहे हैं, आलू भिंडी की सब्ज़ी बना रहे हैं, और आपको लग रहा है कि आलू नहीं खाने हैं, थोड़े मत खाइए, सिर्फ भिंडी ले लीजिए उसमें से. लाइक फॉर एग्जाम्पल, अब कल मैंने रात को चिकन बनाया था, ग्रिल चिकन बच गया. मैंने बचा नहीं, मैंने थोड़ा सा बचाया. मॉर्निंग में उठ के उसी ग्रिल चिकन को छोटे छोटे पीसेस काट के व्हीट ब्रेड में डाल के थोड़ा सा कैबेज डाल के टोस्ट किया, मेरा सैंडविच बन गया. आई हैड माई ब्रेकफास्ट. कुछ भी अपने लिए अलग से कुक नहीं करना है. हाँ, कभी कभार अगर आपको लगे कि नहीं, आज तो बहुत ही फ्राइड हो गया है ये सब, कुछ और करती हूँ, तब जाके किसी एक दिन, एंड आई थिंक दैट इज़ परफेक्टली ओके. उस दिन घर में पकोड़े बन रहे थे. आई डिडंट फील लाइक हैविंग देम. एट द सेम टाइम आई डिडंट वांट टू स्टॉप पीपल फ्रॉम हैविंग देम बिकॉज इट्स ओके टू हैव इट वंस इन अ वाइल. तो वो पकोड़े के बेसन में मैंने सिर्फ थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा नमक डाल के मैंने उसका चिल्ला बना दिया. सिंपल. I didn't do a lot of extra mehnat for myself. You get that? You don't have to do a lot of mehnat for yourself. It's just like 5-10 minutes here and there and you are sorted. So please don't fall in the trap कि अगर हेल्दी खाना है तो अपने लिए सब कुछ अलग होता है. Wrong. Okay? Alright, my day started with a glass of chia seeds and lemon water. Breakfast was, as I told you, grilled chicken sandwich. Mid-morning, a glass of buttermilk. My lunch was methi and moong dal ki sabzi. Try it someday, it tastes amazing. Equal quantity methi, moong dal and lauki ki sabzi along with 2 small rotis. 4 o'clock, I had a mug of green tea and 1 small pear. Then I went out for skipping and did some spot jogging as well. Now that I have come back, I am going to have 2 small besan ka chillas. I have the besan ka paste ready, so I'll just have chillas. And my dinner, I have not yet decided what I will have, frankly. It is going to be something very light because besan chillas are quite filling for me. So I might go for some vegetable soup, which again takes no time to cook. सब कुकर में डालो, सीटी बजाओ, हो गया. और मे बी आई विल गो फॉर सम दाल दलिया. अगेन सब कुछ मिक्स करो, कुकर में डालो. Dude, it is not difficult to eat healthy. It's all here. You need to get out of that, and it is all going to be amazing. And do not forget to have a small cup of milk before you go to sleep and take care of your water intake. I hope you all are now a little confident about eating healthy. Still, if you have more doubts, more queries, more concerns, message me. Comment below or message me in person or message me on WhatsApp. Whatever suits you the best. Alright, I'll see you all tomorrow.